गौरी ने नया तोता लिया, नाम रखा चीकू। चीकू बहुत ही होशियार था और सबसे बड़ी शरारत करता था। एक दिन गौरी ने अपना मोबाइल मेज पर रखा। चीकू ने मौका देखा और चुपके से मोबाइल उड़ाकर छत पर ले गया। गौरी ने देखा कि मोबाइल गायब है तो चिल्लाई, चीकू, मेरा मोबाइल कहाँ है? चीकू ने पंख फैलाए और बोला, तुम्हारा मोबाइल? मैं तो इसे तोता टैग खेल रहा हूं। गौरी ने छत पर जाकर मोबाइल देखा। चीकू सेल्फी मोड में था और मोबाइल की स्क्रीन पर लिखा था, अब मैं तोता बॉस हूं। चीक। गौरी हंसते हुए बोली, बस अब तो ये मेरा सबसे शरारती तोता है।